हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपने मोबाइल में हर एक नंबर पे 3D रिंगटोन कैसे लगाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पे जो लाल कलर का बटन दिख रहा है इस पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम मोबाइल कंप्यूटर और टेक्नोलॉजी से जुड़े ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में चले जाइए और वहाँ टाइप कीजिए 3D साउंड रिंगटोन। ये देखिए मैंने ऑलरेडी टाइप कर रखा है, तो मैं इसे यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ये आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, तो मैं इसे यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का आएगा। ये ओपन हो रहा है, ये ऐड आ गया। मैं इसको बंद कर देता हूँ। ये देख सकते हैं आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। ये आप इसे बजा के देख सकते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छी रिंगटोन्स है, 3D रिंगटोन्स है। 3D रिंगटोन का बहुत ही अच्छा साउंड्स होता है जो आप सुन सकते हैं। ये देखिए बहुत से रिंगटोन्स है, 3D साउंड दे रहा है पूरा। ऐसे बहुत से यहाँ पे रिंगटोन्स के साउंड है जो आप बड़ी आसानी से सुन सकते हैं। मैं इसके बारे में और बता देता हूँ आपको। ये जो आपको 3 बार दिख रहे हैं इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो 3 बार दिख रहा है और साइड में नीचे है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे क्लिक करते हैं आपको बोल रहा है आपको ये डिफ़ॉल्ट सेव करके रखना है अपने रिंगटोन्स, तो आप सेव कर सकते हैं। सेव पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे बोल रहा है 3D रिंगटोन इज सेव बोल रहा है, और नोटिफिकेशन पे आप रख सकते हैं। ये देखिए नोटिफिकेशन पे आपके सेव हो गया है। अलार्म पे रखना चाहते हैं तो आप अलार्म पे भी रख सकते हैं, और आपको कांटेक्ट में रखना है तो आप कांटेक्ट में भी रख सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे कांटेक्ट ओपन हो गया। यहाँ से आप किसी भी एक नंबर पे रिंगटोन्स को सेट कर सकते हैं। यहाँ से किसी भी आप एक रिंगटोन को सेट करके आप रख सकते हैं। ये देखिए 3D रिंगटोन सेट हो गया है उस नंबर पे। इस तरह के ऑप्शन दिए हैं यहाँ पे, और यहाँ से आप बजा के देख सकते हैं। और ये जो है यहाँ पे आप टाइमिंग सेट कर सकते हैं। टाइमिंग सेट करना है तो ऐसे बहुत से ऑप्शन दिए हैं। और ये जो बाजू में आपको देखते हैं तो यहाँ पे आप वॉलपेपर भी इसका सेट करके रख सकते हैं। आपको इसको वॉलपेपर पे रखना है तो आप यहाँ पे सेट वॉलपेपर पे क्लिक कर दीजिए, ये आपका वॉलपेपर सेट हो जाएगा। तो इस तरह से बहुत ही अच्छी रिंगटोन्स की एप्लीकेशन है, आप इसे इंस्टॉल कीजिए। बस दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। हम आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहेंगे, तो हमारे चैनल को देखते रहिए। धन्यवाद दोस्तों।